Subscribe the channel and press the bell notification icon. स्टूडेंट ऑफ द ईयर 2 का फीवर लोगों के दिमाग से उतरता नजर नहीं आ रहा, ना ही इसके अदाकारों के सर से। कभी वो पहुंच जाते हैं थिएटर में लोगों से मिलने, तो कभी अपने फ्रेंड्स के साथ स्क्रीनिंग पर पहुंच जाते हैं। एक और मौका आया जब टाइगर श्रॉफ ने होस्ट की स्पेशल स्क्रीनिंग दिशा पटानी के लिए। जी हाँ, उनकी कही जाने वाली गर्लफ्रेंड। हालांकि दोनों ने कभी भी अपने रिश्ते पर मोहर नहीं लगाई, मगर अपने स्पेशल ओकेजन्स पर वो एक दूसरे को बिल्कुल नहीं भूलते। सामने सामने थैंक यू थैंक यू टाइगर भाई, थैंक यू टाइगर भाई, थैंक यू। सुपर सुपर हिट हो, हिट है। हां और चल साइड ना, और तुम्ही दादा अरे उतरेंगे रे वो गाड़ी जाने से पहले। गाड़ी नहीं जाएगा, पीछे लो पीछे लो। ये सादा कैमरा आगे बैठो। हां अरे कौन है? लाइट को पीछे पीछे ना, अरे पीछे ना, पीछे से लेना। पीछे कब दिया भाई? आगे नहीं कोई जाए। वहां जाना है। रमदुल भाई हिलना मत, इसी रहना। अरे यार इसको हिलो मत अभी बिल्कुल। अनिकेत दिल मत भाई, ये तो मनोज वो साइड जाना है। नहीं रुक इधर। दिशा जी आगे। बोलो ले लो अरे मैम तो बुलाया क्यों है? चलो फिर मत जाए, मत मारो, छोड़ दो, मत मारो, मत मार। अरे रोल अरे भाई मैडम को भी बुला लो, एक फोटो प्लीज। टाइगर एक फोटो के लिए बुलाओ ना। टाइगर कब से वेट किया टाइगर भाई, वेट कर, तुम्हारा वेट कर रहे हैं, उनको बुलाओ। टाइगर सर कब से वेट कर रहे, प्लीज। टाइगर सर बुलाइए ना मैडम को। दिशा जी के साथ एक फोटो दे दो ना। सर है सर, है वहां पे ही है सर, है उधर ही खड़े। सर आपके लिए रुके, लिफ्ट के लिए प्लीज। 2 मिनट लगेगा, 2 मिनट लगेगा, 2 मिनट के बुलाइए। 2 मिनट लगेगा सर। सर प्लीज सर, साथ में सर। सर 1 घंटे से रुके। टाइगर भाई आपके फोटो के लिए रुके थे सर, दोनों का। प्लीज सर, आप बोलेंगे तो आ जाएंगे सर। प्लीज ना बोलो ना, एक बार सर आप बोलेंगे तो आ जाएंगे वो। सर हम लोग कभी इतना रिक्वेस्ट नहीं करते, प्लीज सर। सर ट्राई नहीं सर, लेके आओ सर प्लीज। इतना लंबा मत करा, उधर ही करा है, नहीं आएगा। उधर ही खड़ा है, उधर ही खड़ा है। ऐसे पुलिस आते हैं क्या? चलो आ रहे हैं, चलो संतोष ये प्लीज सामने सामने दिशा जी आगे आइए ना। चले आ रहे रुको, गाड़ी के आगे आ जाओ। ओ मैडम ऐसा मत करो टाइगर भाई, प्लीज। बस वहां पे पांडे आप भी लगेगी आग। सामने सामने दिशा जी थैंक यू टाइगर भाई, थैंक यू। सुपर सुपर हिट हो, हिट है। हां और चले, और भारत भी चले साथ में।